بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين صدق الله العظيم واجب الاحترام حضرات علماء کرام سامعین عظام نوجوان دوستو پیارے بچوں اور پس پردہ بیٹھی ہوئی میری ماں اور بہنوں یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت ہی بڑا احسان اور کرم ہوا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سبوں کو دینی مجلس میں شرکت کرنے کی توفیق عطا فرمائی اللہ قبول فرمائے میرے محترم آپ سبھی حضرات مبارک بادی کے مستحق ہیں کیونکہ آپ حضرات نے اپنی ضروریات کو آگے پیچھے کیا اپنے کاروبار کو آج آگے پیچھے کیا اللہ کو خوش کرنے کے لیے اللہ کی رضا کے لیے آپ حضرات یہاں تشریف لائے آپ حضرات جو یہاں تشریف لائے اللہ کی رضا کے لیے تو ہو سکتا ہے کل قیامت کے روز اللہ اس کو نجات کا ذریعہ بنا دے میرے محترم آپ حضرات نے اس سے پہلے بھی سنا ہوگا کہ ایک بہت بڑے بادشاہ گزرے ہیں ہارون رشید ان کی بیوی زبیدہ بہت نیک عورت ہے اللہ کے قرآن کی عاشق ہے اللہ کے قرآن سے محبت کرنے والی ہے جب ان کو پتہ چلا کہ حاجی لوگ پانی نہ ملنے کی وجہ سے پریشان رہتے ہیں تو ایک نہر کھدوائی عرفات کے میدان تک اس کو پہنچوایا تو کتنا بڑا کام کیا ہے کتنے لوگوں نے پانی پی کر کے اپنی پیاس کو بجھایا ہوگا اپنی پیاس کو ٹھنڈا کیا ہوگا کتنے آتا ہے کتابوں کے اندر کہ قیامت کے روز ایک صف جنتوں کی لگے گی اور ایک صف جہنمیوں کی لگے گی جہنمی جنتی سے کہے گا کہ دنیا کے اندر تجھے پینے کے لیے پانی دیا تھا وضو کے لیے پانی دیا تھا وہ جنتی کہے گا کہ ہاں دیا تھا وہ جہنمی کہے گا کہ اللہ سے درخواست کر تاکہ اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دے میری مغفرت کر دے وہ جنتی اللہ سے کہے گا اے اللہ اس تیرے بندے نے دنیا کے اندر مجھے پینے کے لیے پانی دیا تھا مجھے وضو کے لیے پانی دیا تھا اے اللہ تو اس کی مغفرت کر دے اے اللہ تو اس کی مغفرت فرما دے میرے محترم اللہ تبارک و تعالی اس کی سفارش پر اس کی مغفرت کر دے گے تو زبیدہ نے کتنا بڑا کام کیا ہے کتنا اونچا کام کیا ہے کتنے جانوروں نے پانی پی کر کے اپنی پیاس کو بجھایا ہوگا اپنی پیاس کو ٹھنڈا کیا ہوگا کتنے جانوروں نے پانی پی کر کے اپنی پیاس کو بجھایا ہوگا میرے محترم آتا ہے کتابوں کے اندر بنی اسرائیل کا واقعہ ہے اللہ تبارک آتا ہے کہ ایک فاحشہ عورت ایک بازاری عورت جس نے کبھی اللہ اللہ نہیں کہا جس نے کبھی اللہ کو راضی کرنے کے لیے کوئی کام نہیں کیا وہ چلی جا رہی ہے دیکھا راستے میں ایک کتا پانی نہ ملنے کی وجہ سے تڑپ رہا ہے بل بلا رہا ہے وہ عورت پہ اس کتے پر رحم آیا کنویں سے پانی نکالا کتے کے منہ میں ڈالا کتابوں کے اندر آتا ہے کہ اللہ کو یہ عمل اتنا پسند آیا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس عورت کے سارے گناہوں کو معاف کر دیا اور مغفرت کر دی تو زبیدہ نے کتنا بڑا کام کیا ہے کتنا اونچا کام کیا ہے کہ نہر کھدوائی عرفات کے میدان تک اس کو پہنچوایا ہے اور وہاں کتنے لوگوں نے پانی پی کر کے اپنی پیاس کو بجھایا ہوگا اپنی پیاس کو ٹھنڈا کیا ہوگا میرے محترم جب زبیدہ کا انتقال ہو گیا تو کسی نے خواب کے اندر دیکھا زبیدہ کیا گزری کہا اللہ نے مغفرت کر دی ہے کہا اللہ نے مغفرت کر دی ہے کہا تیری مغفرت کیسے نہ ہوتی تو نے بڑے بڑے کام کیے ہیں تو نے اچھے اچھے کام کیے ہیں
तूने नहर खुदवाई, अरफात के मैदान तक उसको पहुंचवाया है, कितना बड़ा काम किया है। तो ज़बैदा ने कहा कि जब नहर की पारी आई तो अल्लाह की तरफ से आवाज आई, ज़बैदा अगर हम तुझे बादशाहत ना देते, खजाना ना देते, माल दौलत ना देते, तू कभी नहर ना खुदवाती, ये बता मेरे वास्ते कौन सा अमल लेकर के आई है। ज़बैदा कहती है कि मेरी पेशानी पर पसीना आ गया, अल्लाह की तरफ से आवाज आई, ज़बैदा तेरा एक अमल हमारे यहाँ कबूल है, और वो अमल ये है कि एक मर्तबा तुझे भूख लग रही थी, दस्तरखान लगा हुआ था, खाना रखा हुआ था, लुकमा उठा करके मुंह में देना चाह रही थी, मुअज्जिन ने कहा अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, ज़बैदा मेरे नाम के अदब की वजह से लुकमे को वापस रख करके अपनी औरने को जो दुरुस्त किया है उसकी वजह से तेरी माफरत की जाती है। मुसलमानों, आप हजरात ने अपने कारोबार को आगे पीछे किया मदरसों की मोहब्बत में, अल्लाह के मुबारक कलाम की मोहब्बत में, उलमाए कराम की मोहब्बत में, खुदा की कसम हो सकता है कि अल्लाह को ये अता पसंद आ जाए, कयामत के रोज निजात का जरिया बन जाए। मेरे नबी हज़रत अली सलाम की खिदमत में एक सहाबी तशरीफ लाए, फरमाया मत सातु या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये बतलाएं कयामत कब आएगी। सवाल बड़ा अजीब और गरीब है, क्योंकि मेरे सवाल बड़ा अजीब और गरीब है क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने कयामत का इल्म किसी नबी को नहीं दिया, किसी पीर फकीर को नहीं दिया, किसी फरिश्ते को नहीं दिया, इसलिए मालूम फरमाया है, इसलिए कयामत का इल्म सिर्फ अल्लाह को है, इतने बजे कयामत आएगी, जमीन और आसमान का सिस्टम तबाह बर्बाद हो जाएगा। मेरे नबी हज़रत अलैहिस्सलाम ने सवाल का जवाब देने के बजाय सवाल का रुख मोड़ दिया और फरमाया बड़े मियाँ आपने कयामत के लिए क्या तैयारी कर रखी है, जो आप कयामत के बारे में सवाल कर रहे हो। कयामत के दिन तो अल्लाह के दरबार में आमाल पेश किए जाएंगे, वहां तो जो है जो दुनिया के अंदर किया है अच्छा किया तो भी वहां पेश किए जाएंगे, और बुरा किया तो भी वहां पेश किए जाएंगे। गांव देहात के रहने वाले थे बड़े समझदार, फरमाए या रसूल अल्लाह कयामत के रोज अल्लाह के दरबार में पेश करने के लिए मेरे पास आमाल सालिहा का जखीरा नहीं है, बहुत ज्यादा नमाजें नहीं है, बहुत ज्यादा रोजा नहीं है, बहुत ज्यादा सदका खैरात तिलावत नहीं है, अलबत्ता एक चीज है और उससे मुझे उम्मीद है कि अल्लाह उसी के सहारे मेरे नैया पार लगा देंगे। इन्नी उहिब्बुका या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी मोहब्बत मेरे सीने के अंदर है, आपसे लगाव है, आपसे चाहत है, आपके जो है आपसे ताल्लुक है, इसके अलावा हर कयामत के रोज अल्लाह के दरबार में पेश करने के लिए मेरे पास कुछ नहीं है, मेरा हाथ खाली है, मेरा दामन खाली है। मेरे नबी हज़रत अलैहिस्सलाम ने उनके जवाब को पसंद फरमाया और फरमाया अल मरउ मा मन अहब्बा, इंसान मरने के बाद उसी के साथ उठाया जाएगा जिसके साथ वो दुनिया में मोहब्बत किया करता था। अगरचे तुम्हारे पास आमाल सालिहा का ज़खीरा नहीं है, बहुत ज्यादा नमाजें नहीं है, बहुत ज्यादा रोजा सदका खैरात नहीं है, अलबत्ता मुझसे मोहब्बत तो है, मुझसे ताल्लुक तो है, हो सकता है कल कयामत के रोज ये ताल्लुक और ये मोहब्बत तुम्हारे निजात का जरिया बन जाए। इसलिए कि अल मरउ मा मन अहब्बा, इंसान मरने के बाद उसी के साथ उठाया जाएगा जिसके साथ वो दुनिया में मोहब्बत क्या करता था। मुसलमानों, ये जुमला हम सब के लिए एक बहुत बड़ा सहारा है, हम सब के लिए उम्मीद की एक किरण है, और हमें उम्मीद रखनी चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला जब हमारे उलमा के लिए, सुलहा के लिए, मुत्तकियों के लिए और जो है हुफाज और उर्रा के लिए जन्नत में जाने का फैसला करेगा, जन्नत में जाने का फैसला करेगा, मग़फ़िरत का फैसला करेगा, तो हो सकता है हमारे उलमाए किराम के कदम वहीं पर रुक जाएं और अल्लाह से गुजारिश करें, खुदाया ये वो लोग हैं
जो दुनिया के अंदर हमसे मोहब्बत क्या करते थे, ये वो लोग हैं जो दुनिया के अंदर हमसे ताल्लुक रखा करते थे, ये वो लोग हैं जो हमारी एक आवाज पर जलसे में आ जाया करते थे, ये वो लोग हैं जो मदरसे का ताउन क्या करते थे, ये वो लोग हैं जो है दुनिया के अंदर जो है मदरसे के तलबा को मोहब्बत की निगाह से देखा करते थे। तो हो सकता है कि अल्लाह तबारक व तआला इन उलमा इकराम के सदका तुफैल, हुफाज और कुर्रा के सदका तुफैल अल्लाह मेरे लिए और तुम्हारे लिए भी जन्नत में जाने का फैसला कर दे। इसलिए कि अल मरु मा मन अहब्बा, इंसान मरने के बाद उसी के साथ उठाया जाएगा जिसके साथ वो दुनिया से मोहब्बत, वो दुनिया में मोहब्बत क्या करता था। मुसलमानों, आप सब हजरात मुबारकबादी के मुस्तहिक हैं क्योंकि आप हजरात का ताल्लुक उलमा के साथ है, आपका ताल्लुक मदरसे के साथ है, आपका ताल्लुक अलजह मदरसे वालों के साथ है। इस ताल्लुक को और बढ़ाइए, इस ताल्लुक को और बढ़ाइए, ये रिश्ता बहुत ज्यादा कार आमद है, इस रिश्ते को और मजबूत कीजिए। मेरे मोहतरम, आप सब हजरात मुबारकबादी के मुस्तहिक हैं, आप हजरात से एक दरख्वास्त की जाती है, सब मानने के लिए तैयार है, कौन कौन मानने के लिए तैयार है वो जरा हाथ उठाए। माशाल्लाह, जजाकल्ला, थोड़ा अच्छा एक मरतबा खड़े हो जाए, सभी हजरात खड़े हो जाए, देखे कौन कौन मानने के लिए तैयार है। माशाल्लाह, जजाकल्ला, इन बच्चों को यहाँ एक तरफ कर दे और ये जो ये बड़े लोग हैं, जो नौजवान तबका, ये बच्चे वहाँ चले जाए, आ जाए माशाल्लाह, जजाकल्ला, ये बच्चे वहाँ पर बैठ जाए, आ जाए माशाल्लाह। और जो ये वीडियो बनाने वाले हैं, ये जो मोबाइल जिनके हाथों में है, ये वीडियो बनाना बंद करे, ये नूरानी मजलिस है, ये अल्लाह के कुरान की निस्बत पर हम सब आ जाए, वैसे हजरात आ जाए, सब हजरात नौजवान आ जाओ, नौजवान तुम भी आ जाए, अल्लाह तुम्हारी जवाने पर बच्चे वहाँ और थोड़ा पीछे आ जाए, बच्चे थोड़ा वहाँ चले जाए, वहाँ चले, ए बच्चे यहाँ से उठ जाए, आ जाए माशाल्लाह, थोड़ा उधर जाए, आप इनको उधर बिठा, ये नौजवान तबका यहाँ जाए, मेरे सामने आ जाए, आ जाए माशाल्लाह, जजाकल्ला, अब भाई थोड़ा बच्चों को पीछे कर दे, थोड़ा बच्चों को पीछे करे, आ जाए माशाल्लाह, ये जो नौजवान काले टोपी वाले नीली टोपी वाले दोनों आ जाए, इधर आ जाए, आ जाए माशाल्लाह, बस जो कोई भी हजरात खड़ा हुआ ना रहे, बस आ जाए माशाल्लाह, आप थोड़ा इधर आ जाए, आ जाए, बैठ जाए बच्चे यहीं पर, बैठ जाए, बैठ जाए माशाल्लाह, जजाकल्ला, वहीं पर बैठ जाए, ए बच्चे बैठ जाए, बैठ जाए, देखिए मोहतरम, हमारे नाजिम जलसा हजरत मोहम्मद नाजिम साहब, अल्लाह मौला को जजाय खैर दे, बहुत अच्छी निजामत कर रहे हैं, अल्लाह उनकी निजामत को कबूल फरमाए, अल्लाह उनके इल्म में अमल में उम्र में बरकत अता फरमाए। ये तो मौला इमरान साहब, मौला नाजिम साहब और मदरसे के दूसरे हजरात, आप सभी हजरात की मोहब्बत की बात है कि मुझ जैसे कम इल्म को यहाँ बुलाकर कुछ कहने का मौका दिया जाता है। अल्लाह मुझे हक बात कहने की और हम सबको को अमल की तौफीक अता फरमाए। मेरे मोहतरम, ये हम सब के लिए कितनी बड़े खुशी की बात है कि हमारे मदरसे के अंदर ऐसे ऐसे तलबा हैं कि जिनकी तकबीर उला भी फौत नहीं होती है, ये मुबारकबादी के मुस्तहिक हैं। अल्लाह इस मदरसे को भरपूर तरक्की अता फरमाए, शुरू फितन से इसकी हिफाजत फरमाए। मेरे मोहतरम, आज तो वरना हमारे बच्चों के हाथों में देखिए, अभी मोबाइल होता है, मोबाइल के अंदर वीडियो बनाई जाती है, मोबाइल के अंदर वीडियो बनाई जाती है, यानी ये स्टेज तो ऐसा है कि यहाँ से दीन का पैगाम दिया जाता है, यहाँ तो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बातें सुनाई जाती हैं, यहाँ तो कुरान और हदीस की बातें सुनाई जाती हैं, लेकिन हमारे छोटे छोटे बच्चे वीडियो बनाते हैं, कोई जो है फोटो खींचता है, कोई फोटो खिंचवाता है। मेरे मोहतरम, किताबों के अंदर आता है कल कयामत के रोज जो शख्स फोटोग्राफी करेगा, फोटो लेगा, फोटो खींचेगा, फोटो जानबूझ करके खिंचवाएगा, सबसे ज्यादा सख्त आजाब उसे दिया जाएगा, उसे जो है सबसे ज्यादा सख्त आजाब दिया जाएगा। अगर हमारे यहाँ ऐसी नूरानी मजलिस में, ऐसी नूरानी महफिल में कुरान की निस्बत पर जहाँ हम
जमा हुए, अगर यहाँ भी हम वीडियो बनाएंगे तो फिर खैर कहाँ है मुसलमानों? इससे तो मालूम होता है कि हमारे दिलों से अल्लाह का खौफ निकल चुका है, अल्लाह का डर निकल चुका है। आज यही तो वजह है कि हमारे छोटे छोटे बच्चे मोबाइल चलाते हैं, नौजवान तबका है मोबाइल चला रहा है, नेट चला रहा है, छोटे छोटे बच्चे मोबाइल चलाना जानते हैं। जब छोटा सा बच्चा हमारे घरों के अंदर रोता है, जब हमारे छोटे घरों के अंदर 2 साल का बच्चा, 2.5 साल का बच्चा, 3 साल का बच्चा वो रोना शुरू करता है तो माँ उसके हाथ में मोबाइल देती है, अब्बू उसके हाथ पर जो है बाप जो होता है उसके हाथ में मोबाइल देता है, वो मोबाइल को देख करके खामोश हो जाता है। हमने यहाँ से बच्चे को बिगाड़ना शुरू कर दिया है, हमने यहाँ से बच्चे का जहन खराब करना शुरू कर दिया है। अब बच्चा बड़ा होता है, थोड़ा सा बड़ा होता है, वो मोबाइल चलाना जानता है, अम्मी जान उसकी अम्मी उसकी माँ जगह जगह तारीफ करती है कि हमारा बच्चा हमारा बेटा बड़ा होशियार है, बड़ा जहीन है, बड़ा जहीन बनेगा, ये तो मोबाइल के अंदर को निकल जाता है, ऐसे ऐसे फंक्शन जानता है, हमसे मोबाइल चलाना नहीं आता। लेकिन वो छोटा बच्चा है वो मोबाइल को चलाता है, अब्बू जान तारीफ करता है, उसका बाप उसके वालिद मोहतरम जगह बैठकों में बैठ करके तारीफ करता है। वो हमारा छोटा बच्चा है, 1 साल की उम्र है, 2 साल की उम्र है और वो मोबाइल चलाना जानता है। मुसलमानों ये हमारे घरों के अंदर, ये हमारे घरों का माहौल है, इससे तो मालूम होता है घर का माहौल किसने बिगाड़ा, बाप ने बिगाड़ा। घर का माहौल की जिम्मेदार कौन है? अरे उसका बाप है। घर के माहौल को बिगाड़ने वाला उसकी माँ है। घर के माहौल को बिगाड़ने वाला घर के जिम्मेदार है। मुसलमानों क्या अच्छा होता हमारे बच्चों के हाथों में अरे मोबाइल की जगह अल्लाह का कुरान होता। अगर जो है मेरे मोहतरम अभी ये जो बच्चों ने कुरान पढ़ा, जिनको इनाम दिया जाएगा, जिन्होंने तकबीर उला के साथ अरे नमाज पढ़ी है, जिनकी तकबीर उला फोत नहीं हुई है, इन बच्चों को बुलाओ और आकर के आप सब हजरात इनसे नमाज के ताल्लुक से बात करें। ये नमाज सुनाएंगे, ये दुआ कुनूत सुनाएंगे। ये जब बाप का इंतकाल होता है, बाप के नमाज जनाजा में कौन सी दुआ पढ़ी जाती है, ये बच्चे आपको सुनाएंगे। अगर आपके अंदर से किसी को खड़ा किया जाए कि आप बाप के जनाजा में कौन सी दुआ पढ़ी जाती है, शायद ही कोई ऐसा होगा जो बाप के नमाज जनाजा में दुआ पढ़े जाने वाली इन नौजवानों के याद हो। मुसलमानों आज जो है मोबाइल को चलाना तो जानता है। ए मुसलमानों जब बाप का इंतकाल होता है, बेटा रोता है, माँ रोती है, बेटा रोता है, हाय मेरा बाप चला गया, माँ रोती, बेटी बेटी रोती है, मेरा अब्बू चला गया, बाप को नहलाया, बाप को धुलाया, 4 आदमी नमाज जनाजा के लिए लेकर के जा रहे हैं। अक्सर हमारे नौजवान बच्चे वो हैं जो नमाज जनाजा में पढ़े जाने वाली दुआ इन नौजवानों के याद नहीं है, इन नौजवानों के याद नहीं है। मुसलमानों क्या बच्चे हैं? अरे जिस बाप ने अपने रात को देखा, न दिन को देखा, न सर्दी को देखा, न गर्मी को देखा, न दहे न गर्मी को देखा, मुसलमानों आज वो बाप हमेशा हमेशा के लिए दुनिया से जा रहा, कभी वापस लौट कर नहीं आएगा। अरे बाप को रुख्सती की दुआ इन बच्चों के याद नहीं? जिस बाप ने अपनी आखिरत को बिगाड़ा, बदबख्त वो बाप, बदबख्त वो माँ, फिर सुनो, बदबख्त वो बाप, बदबख्त वो माँ, फिर सुनो, अगर चारपाई पर लेटोगे तो इसके ऊपर गौर करना है, इसके ऊपर गौर करना है। मुसलमानों के बदबख्त वो बाप जिसने अपने बेटे की जिंदगी को अच्छी बनाने के खातिर अपनी दूसरों का माल हड़प करके अपने बेटे के अच्छे मकान बनाना चाहा, जो है अपनी जिंदगी अपने बेटे की जिंदगी को अच्छी बनाई है, जो है बदबख्त वो बाप जिसने दूसरों का माल हड़प करके अरे अपने बेटे के लिए, ताकि मेरे बेटे के पास 2 ट्रैक्टर हो जाए, गाड़ी हो जाए, 1 बीघा नहीं 50 बीघा जमीन हो जाए मेरे बेटे के लिए, मेरे बेटे के पास बैंक बैलेंस बन जाए। मुसलमान बदबख्त वो बाप, बदबख्त वो बाप जिसने अपने बेटे की अच्छी जिंदगी बनाने के खातिर अपनी आखिरत को बर्बाद किया है, अपनी आखिरत को बर्बाद किया है। मुसलमानों आज वो बाप दुनिया से जा रहा, अक्सर नौजवान वो बैठे हुए हैं जो बाप के नमाज जनाजा में पढ़े जाने वाली दुआ इन बच्चों को याद नहीं है, इन बच्चों को याद नहीं है जिनके हाथों में अरे तुमने मोबाइल दिया है, जिनके हाथों में ये नेट चलाना जानता है। मुसलमानों अफसोस की बात है, बड़ा दिन होता है जब इन बच्चों के हाथों में कौन सा बिजनेस चल रहा है, कौन सी तिजारत चल रही है, जो हमारे बच्चों का अरे बिजनेस छुपा हुआ है। अरे क्या अच्छा होता हमारे घरों का माहौल बनाया जाता जैसा कि हमारे बड़ों ने माहौल बनाया था। एक वो था हजरत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्त साहब
जाने लगी। माँ और बाप मशवरा कर रहे हैं, हमारा बेटा नेक कैसे बनेगा, हमारा बेटा अल्लाह के रास्ते में जाने वाला कैसे बनेगा, हमारा बेटा अल्लाह की तारीफ अल्लाह की बड़ाई बयान करने वाला कैसे बनेगा। माँ के जहन में आया, चलो खाना बनाकर हम छुपा करके रखते हैं। खाना बना करके अलमारी में रखा या किसी बर्तन में रखा या किसी हांडी में रखा। बेटा मदरसे से आया, अम्मा अम्मा मुझे भूख लग रही है, मुझे खाना खिलाओ। अम्मा मुझे भूख लग रही है, मुझे खाना खिलाओ। माँ ने कहा बेटा अल्लाह से मांग, अल्लाह से मांग। बेटे का जहन बनाया जाता था, अरे घर की चार दीवारी के अंदर बेटा बेटे का जहन बनाया जाता था। कहा बेटा अल्लाह से मांग। कहा अम्मा अल्लाह से कैसे मांगू। कहा बेटा मुसल्ला बिछा, मुसल्ला बिछाया। कहा बेटा अम्मा अब क्या करूं। कहा बेटा अत्तहियात की मिकदार बैठ जा। कहा अम्मा अब क्या करूं। कहा बेटा अल्लाह के सामने हाथ उठा, अल्लाह के सामने हाथ उठा, अल्लाह से कह ए अल्लाह मैं तेरा नाम लेकर के आया हूँ, ए अल्लाह मैं तेरी तारीफ तेरी बड़ाई बयान करके आया हूँ, ए अल्लाह मुझे भूख नहीं मुझे खाना खिला। अम्मा अब क्या करूं। कहा बेटा तलाश कर, तलाश किया। माँ ने पहले खाना बना करके रखा था, तो पहले ही बना करके रखा था। तलाश किया, खाना मिला, खाना मिला, खाना खाना वो मुझे खाना खाना शुरू किया। कहा अम्मा क्या अल्लाह सबको खिलाता है। हाँ बेटा अल्लाह सबको खिलाता है। क्या अम्मा अल्लाह सबको पिलाता है। हाँ बेटा अल्लाह सबको पिलाता है। वो अल्लाह का नाम लेता जाता है, माँ का दिल खुश होता जाता है। वो अल्लाह का नाम लेता जाता है, माँ का दिल खुश होता जाता है। आज तो हमारा बेटा अरे नेट चलाए, माँ का दिल खुश हो जाए। अरे बाप का दिल खुश होता है, भाई का दिल खुश होता है, अरे जिम्मेदारों का दिल खुश होता है। मुसलमानों एक रोज हुआ, दो रोज हुए, एक हफ्ता हुआ, दो हफ्ते हुए, एक रोज ऐसा हुआ, एक रोज ऐसा हुआ कि माँ को खाना बनाना याद नहीं रहा, माँ को खाना बनाना याद नहीं रहा। मेरे भाई खाना बनाना जब याद ना रहा, एक रोज जो वो पड़ोस में चली गई, पड़ोस में जब चली गई, अब उधर बच्चे का आने का वक्त हुआ, उधर बच्चे का आने का वक्त हुआ, खाना बनाना याद ना रहा। अब ये पड़ोस में है, अब ये खानदान में है, अब ये रिश्तेदारों के यहाँ है, जहन में आया क्या आज तो खाना बनाना याद नहीं रहा। और अल्लाह से लो लगाई, अरे अल्लाह आज तो मेरी तमन्ना पर पानी फिर जाएगा, अरे अल्लाह मेरे बेटे का अकीदा खत्म हो जाएगा, अरे अल्लाह मेरे बेटे का यकीन टूट जाएगा। अल्लाह से लो लगाई और जल्दी जल्दी घर के अंदर आए, देखा बेटा सो रहा है। खाना तैयार किया, खाना तैयार करके बेटे को बेदार किया। बेटा आज तो भूख लग रही होगी। फरमाया अम्मा नहीं, मैं मदरसे से आया, मुसल्ला बिछाया, मैंने अल्लाह के सामने हाथ उठाए, ए अल्लाह आज तो मुझे भूख लग रही, मेरी माँ भी मुझे मांगने का तरीका बतलाने वाली यहाँ पर मौजूद नहीं। अम्मा ए अल्लाह मुझे खाना खिला। अम्मा मैंने खाना तलाश किया, खाना मिल गया, इतना मजा आया कि आज तक इतना मजा नहीं आया था। मुसलमानों ये बच्चों का जहन बनाया जाता था, ये बच्चे का यकीन बनाया जाता था, ये बच्चे के अकीदे को अरे पुख्तगी दी जाती थी। आज तो हमारे बच्चों का जहन को बिगाड़ा जाता है। अब्दुल कादिर जिलानी महबूब सुभानी रहमतुल्लाह अलैह जब पढ़ने के लिए गई, रास्ते में डाका पड़ गया, डाका पड़ गया। तकरीबन 13 या 14 साल की उम्र होती है, 13 या 14 साल की उम्र होती है। रास्ते में डाका पड़ गया, डाकू ने एक डाकू ने मालूम किया बेटा तेरे पास कुछ है। कहाँ है, क्या है, के 40 अशरफिया है, कहाँ है, ये बगल में सिली हुई है। कहा बेटा बताया क्यों, कहा कैसे ना बताता, चलते वक्त मेरी माँ ने मेरा जहन बनाया था कि बेटा कभी झूठ ना बोलना, कभी झूठ ना बोलना। मुसलमानों वो डाकू अपने सरदार के पास लेकर के गया, कहा सरदार इसे मालूम कीजिए। मालूम किया बेटा तेरे पास कुछ है, कहाँ है, क्या है, 40 अशरफिया है, कहाँ है, ये बगल में सिली हुई है। कहा बेटा बताया क्यों, कहा कैसे ना बताता, चलते वक्त मेरी माँ ने मेरा जहन बनाया था कि बेटा कभी झूठ ना बोलना। मुसलमानों डाकू के सरदार के ऊपर ऐसा असर हुआ कि वो रोने लगा और ये कहा ए अल्लाह ये छोटा बच्चा अपनी माँ का फरमा बरदार, हम इतने बड़े बड़े होकर के तेरी नाफरमानी कर रहे। मुसलमानों माए पर तौबा की है, माए बच्चे का जहन बनाया, बच्चे ने उसके ऊपर अमल किया तो डाकू के निजात का जरिया बन गया। मुसलमानों अगर मेरे आप भी इन मदरसों से जुड़ेंगे, अल्लाह के कुरान से जुड़ेंगे, उलमा से जुड़ेंगे, मुसलमानों मालूम नहीं हमारे बच्चे कितनों की हिदायत का जरिया बन जाएंगे। लेकिन आज तो माँ बच्चे का जहन बिगाड़ती है, माँ बच्चे का जहन बिगाड़ती है। मुसलमानों ये नौजवान अजान हो रही है, ये मोबाइल में पड़ा हुआ है, नमाज हो रही है, ये मोबाइल में पड़ा हुआ है, ये
ये चारपाई पर लेटा है, ये करोड़ों बदल रहा, फिल्म देख रहा, फिल्म देख रहा, नंगी तस्वीर देख रहा, जिसको अपनी जबान से लेना हमें अच्छा नहीं समझते, हम हमारे उलमा इकराम अच्छा नहीं समझते। ये नंगी नंगी तस्वीरें मेरे मोहतरम देखता है, रात में 11 बज जाते हैं, 12 बज जाते हैं, 1 बज जाता है। अगर मौत ने पकड़ लिया, कयामत के रोज तेरे बेटे का क्या बनेगा? अरे कयामत के रोज तेरे बच्चे का क्या बनेगा? अगर तौबा की तौफीक ना मिली, अगर तौबा की तौफीक ना मिली, तेरे बेटा अरे मौत ने से पकड़ लिया, कयामत के रोज अरे क्या बनेगा? अरे पहले जो है आज हमने अपने बच्चे से बड़ा प्यार है, बड़ी मोहब्बत है, अगर प्यार मोहब्बत है तो अपने घरों का माहौल बनाए। मेरे नबी हवाम दंगे अहद के मौके पर तलाश किया, मेरे चिचक कहाँ है, मेरे चिचक कहाँ है, जिंदों में तलाश किया नहीं मिले, जख्मियों में तलाश किया नहीं मिले, शहदा के अंदर तलाश किया, देखा नाक कटा हुआ है, कान कटा हुए है, सीना चाक हुआ है, सीना फटा हुआ है, कलेजा निकला हुआ है। मेरे नबी हवाम इतना रोए, इतना रोए कि आप किसका बन गई, सारे सहाबा रो पड़े, सारे सहाबा रो पड़े। हाय जुबान इस्लाम तशरीफ लाए, फरमाया रसूल अल्लाह आप इतना कम मत कीजिए, मैंने आपकी शाह का नाम आज पर लिख दिया है, असदुल्लाह व असदुर रसूल ही। मुसलमानों कहने का मतलब यह है कि आपके चचा के कातिल वैशी मक्के से है, जब मक्के में फतह मक्के के मौके पर ऐलान हुआ, वैशी जहां भी मिल जाए कतल कर दिया जाए, वैशी मक्के से भागा, ताइफ के अंदर पहुंचा। मेरे नबी हवाले सलाम और सहाबा मक्के से मदीना तशरीफ लाए, तो अल्लाह का लावला अल्लाह का पैगंबर मेरे नबी हवाले सलाम सोच रहे, मेरे चचा का कातिल अगर मारा गया तो जहन्नम के अंदर जाएगा, अन जहन्नम के अंदर जाएगा। मेरे चचा का कातिल अगर मारा गया तो कौन है? अरे चचा का कातिल है कौन है? नाक काटने वाला है कौन है? कान काटने वाला है, सीना चाक करने वाला है। मेरे नबी हवाले सलाम के चचा का कलेजा निकालने वाला है, मेरे नबी हवाले सलाम को अरे तकलीफ पहुंचाने वाला। मेरे नबी हवाले सलाम सोच रहे अगर मेरे चचा का कातिल मारा गया तो जहन्नम के अंदर जाएगा। एक सहाबी को भेजा, एक सहाबी को भेजा जाकर के वैशी से कह दे ताकि वो मोहम्मद का कलमा पढ़ ले और जहन्नम से बच जाए और जन्नत में जाने वाला हो जाए। वैशी ने कहा मैं जहन्नम से कैसे बच सकता हूँ? मैंने आपके चचा को कत्ल किया है, मैंने आपको तकलीफ पहुंचाई, मैंने जिना किया, बदकारी की, शराब मैंने पी, मैंने बड़े बड़े गुनाह किए, मैं जहन्नम से कैसे बच सकता हूँ? मैं जन्नत के अंदर कैसे जा सकता हूँ? मेरे नबी हवाले सलाम शामत कर रहे, वो नखरे कर रहा है, वो नखरे कर रहा है। मेरे सहाबी एक सहाबी आए, फरमाया या रसूल अल्लाह वहशी तो ये कह रहा है मैं जन्नत में कैसे जा सकता हूँ? मेरे नबी हवाले सलाम ने फरमाया जाकर के वहशी से कह दे ये मोहम्मद के कलमे की बरकत है कि अल्लाह तेरे सारे गुनाहों को माफ कर देंगे। मुसलमानों मेरे नबी हवाले सलाम ने अपने जो है इस तरफ फिक्र है ये ताकि ये जहन्नम से बच जाए। आज हमारे औलादों के हाथों में अरे मोबाइल होता है, इसका मतलब तो ये हुआ आज जो है कि हमारे दिलों से अल्लाह का डर अल्लाह का खौफ निकल चुका है। जब मुसलमान दीन की नाकदरी करता है, जब मुसलमान दीन की नाकदरी करता है, जब मुसलमान अल्लाह की नाफरमानी करता है तो उसका असर उसकी बीवी में आता है, उसका असर उसके बच्चों में आता है। एक ताबी का कौल है कि जिस वक्त मुझसे अल्लाह की नाफरमानी हो जाती है तो मैं उसका असर अपनी बीवी में देखता हूँ, अपने बच्चों में देखता हूँ, यहाँ तक उनकी कैफियत बदल जाती है, जानवर भी नाफरमानी करना शुरू कर देते हैं। मुसलमानों ये तो देखे ये इंसान किसकी नाफरमानी कर रहा है। अल्लाह ने अपने अजमत को बयान करते हुए कुरान में फरमाया वमा याज़ु अन रब्बिका मिन मिस्क़ाल ज़र्रतिन फिल अर्ज़ वला फिस समा। अल्लाह तो ऐसे है, अल्लाह तो ऐसे है कि उनके इल्म के अंदर एक ज़र्रा जो है वो भी गायब नहीं, जमीन में हो आसमानों के अंदर हो, तो इतनी बड़ी हैसियत और इतना बड़ा खालिक और मालिक हो, जब हम उसकी नाफरमानी करेंगे तो क्या उसके असरात नहीं आएंगे? मुसलमानों जरा नजर से दौड़ाओ ये उसके असरात है, तो हमारी औलादे हमारे बच्चे नाफरमान कैसे नहीं होंगे? मुसलमानों एक बुजुर्ग गुजरे हैं अब्दुल्लाह रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने अल्लाह से दरख्वास्त की ए अल्लाह दुनिया के अंदर ए अल्लाह जन्नत के अंदर जो मेरे साथ होगी मैं उससे मुलाकात करनी चाहता हूँ, मैं उसकी ज़ियारत करनी चाहता हूँ, मैं उससे मुलाकात करनी चाहता हूँ। अल्लाह ने उनकी इस दुआ को कबूल किया, ख्वाब के अंदर दिखाया मैमूना नाम एक औरत है वो हबशे के अंदर वो जन्नत में तुम्हारे साथ होगी। सफर किया हबशा पहुंचे गए देखा मालूम किया मैमूना नामी कोई औरत है कहाँ है कहाँ है कि जंगल में बकरियां चला रही है। गए देखा नमाज की नियत बांधे अल्लाह के सामने
खड़ी है। अरे मुसलमान आज जो नौजवान अरे मस्जिद से दूर है, आज मुसलमान अल्लाह जो है अल्लाह के घरों से दूर है। आज तो ना औरत नमाज पढ़ती है घरों के अंदर, ना मुसलमान नमाज पढ़ता है, हमारी मस्जिद खाली है। मेरा नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया नमाज में मेरी आंखों की ठंडक है। जो मुसलमान नमाज पढ़ता है, जो नौजवान नमाज पढ़ता है, जो औरत नमाज पढ़ती है, जो मर्द नमाज पढ़ता है, वो मेरे नबी अलैहिस्सलाम की आंख मुबारक को ठंडक पहुंचाता है। और जो मुसलमान नमाज ना पढ़े, नमाज ना पढ़े, वो मेरे नबी अलैहिस्सलाम की आंख मुबारक को तकलीफ पहुंचाता है। खैर मेरे मोहतरम गए देखा कि नमाज की नियत बांधे अल्लाह के सामने खड़ी है, भेड़िया और बकरिया एक जगह जमा है, एक जगह जमा है। सलाम फेरा, मालूम किया मैमुना ये क्या मामला है, भेड़िया और बकरिया एक जगह जमा है, एक जगह जमा है। फरमाया क्या तो अल्लाह कुरान नहीं पढ़ता, कहाँ पढ़ता हूँ, क्या फजगुरु ने आज गुरु नहीं पढ़ा, कहाँ पढ़ा है, बस यही मेरा मामला है। जब से मैंने अल्लाह से सुलह की है, मैं भेड़ियों ने बकरियों भेड़ियों ने शेरों ने मेरे बकरियों के साथ सुलह कर ली है। फजगुरुने का मतलब यही है, अल्लाह ताला फरमाते हैं ए मेरे बंदे तुम मेरे ताबे हो जा, सारी मखलूक को तेरे ताबे कर दूंगा। ए मेरे बंदे अगर तू नाफरमानी करेगा, तेरे अंदर से निकला हुआ, तेरे खून से निकला हुआ, तेरे खून से सींचा हुआ तेरी औलाद, तेरे माँ से पली हुई तेरी औलाद को तेरे खिलाफ खड़ा कर दूंगा। जिनके ऊपर तू नाज करता है, जिनके ऊपर तू भरोसा करता है, जिनके लिए तू मार मार फिरता है, अल्लाह को कहते हैं वो तो सारे वो तो एक एक जर्रे का मालिक है, वो तो एक एक जर्रे को जानता है, वो तो सारी मखलूक का मालिक है। जब वो